हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माही मानस नॉट ए सिबलिंग्स चैनल। तो आज मैंने रेनी ब्लॉग बनाने की सोची, तो ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। तो आप लोग देख सकते हैं, आज आप लोगों को माही मानस से मिलने का मौका नहीं मिल पाएगा क्योंकि माही मानस गए हुए हैं बेतिया, माँ मामी माही मानस। आज तो मिल नहीं पाओगे। तो मैं आपको एक सेकेंड एक चीज़ दिखा रहा कि अभी ये हमारी सीढ़ी का है, आपको उतना दिखेगा नहीं, फ्लैश ऑन नहीं हो रही। ये देख सकते हो अभी इतनी तेज़ बारिश हो रही है, शायद आपको आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। देखो, सुनने की कोशिश करो। आई होप ये आपको सुनाई दे रहा हो। आप बारिश का पानी तो देख ही सकते हो। तो अभी मैं आप दिखाने वाली हूँ थोड़ा सा जाकर। तो ये मैंने लिया अम्ब्रेला क्योंकि मुझे भीगने का बिल्कुल शौक नहीं है। और यहाँ पर कुछ भी दिखेगा नहीं आपको, ये देख सकते हो, आप लोग छाते की आवाज़ सुन सकते हो। एंड ये देखो, वो वी कैन सी दैट। एंड अब मैं आपको दिखाती हूँ अपने आसमान। शायद आपको नहीं दिख रहा होगा, ब्लैक ब्लैक हो गया होगा सब कुछ। ये मेरा छत है, यहाँ पर भी मैं सीढ़ी पर हूँ और अब काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर, आप देख सकते हो। ये सीढ़ी है ना, यहाँ से कोई गिर जाए अगर मतलब तो उसका तो दांत टूटना पक्का है। आपको तो मैं दिख ही रही होंगी, मैं अभी छाती की आवाज़ भी आपको सुनाई दे रही होगी। इसके ऊपर इतनी बारिश हो रही है। अब मैं आपको अपनी बालकनी का सीन दिखा रही हूँ। बालकनी में भी सेम ही हालत है कुछ। एंड छतरी को यहाँ पे एक सेकंड रख देते हैं। एक सेकंड जस्ट वेट 1 मिनट। तो एक सेकंड रुक जाना। गाइस, अब आपको बताना है तो इस वाले ब्लॉग में आप कमेंट करना है कि माही मानस जब से आप लोगों ने देखना शुरू किया है तब से आपको कैसा लगता है। एंड मुझे नहीं लगता कि उतना अच्छा, मतलब जितना सब लोग बनाते हैं उतना अच्छा मेरा हर चीज़ बनता होगा, लेकिन मतलब जितना भी मैंने सोचा था जब माही मानस हुए थे कि तो ये हमारा बालकनी है और आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है, आवाज़ भी आप सुन सकते हो। आप लोग देख सकते हो सामने घर का क्या कंस्ट्रक्शन चल रहा था। तो ये आप लोग देखो कैसा हालत हुआ है, पूरा आसमान एकदम। ओह माय गॉड, लाइटनिंग देखी आपने? शिट यार, लाइटनिंग देखी। तो गाइस, आपको कैसा लगा ये व्लॉग? अगर बहुत अच्छा लगा तो फिर लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें। माही मानस चैनल को आप लोग को क्या करना है सब्सक्राइब। बाय बाय।